व्लॉग भी आज का लेट शुरू कर रही हूँ। गाइज ये आ गए हैं विपुल, एक बहुत अच्छी रेमेडी आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ। गाइज आज ना बाहर ना सुबह से ही हवा चल रही है, तो गाइज मम्मा कर रही है सामान पैक। And welcome back to my YouTube channel. This is Priyanshi Gupta and I really hope you are doing great. So I just took shower. मैंने अभी भी शावर लिया और आपको बाल गीले दिख ही रहे होंगे, ठीक है। बट आज ना मैं लेट हो गई क्योंकि यार कल ना बहुत ज़्यादा थक गए थे सेलिब्रेशन के कारण, पूरे दिन इधर से उधर घूम रहे थे और ये वो, तो मैंने ना रात को एडिट भी नहीं किया था। मैंने एडिट करके दिन में ही डाला है, मतलब आज ही एडिट करा है, तो इसलिए व्लॉग भी आज का लेट शुरू कर रही हूँ। मैं शुरू पहले कर लेती बट वही है, विपुल वगैरह भी सब बाहर गए हुए थे और मैंने सोचा पहले मैं अपना काम निपटा लेती हूँ। विपुल स्कूल गया हुआ था और विपुल भी आ गया स्कूल से, तो मैं आपको उससे मिलवाती हूँ। चलिए चलते हैं। गाइज ये आ गए हैं विपुल एंड विपुल स्कूल का दिन कैसा रहा? बिल्कुल वैसा ही जैसे मैं यार काम करवा के चली गई। यार ये बहुत बोरिंग है यार, ये कभी अच्छे से नहीं बताता यार क्या किया कैसे क्या। अच्छा, और कल गाइस मुझे बोल रहा था कि मैं भिंडी के साथ ब्रेड खा रही हूँ, आज खुद आलू फली की सब्जी का सैंडविच खा रहा है। वो कुछ नहीं, खुद कोई सा भी कॉम्बिनेशन खा लो है, और मेरी बारी में तू ये खा रही है, तू वो खा रही है। खुद को पसंद आना चाहिए औरतों के बारे। मेरे वाला सेम डायलॉग छेप दिया है ना। तो मतलब जब मैं खा रही थी तो ऐसे बोल रहा था, हे तू ये खाएगी? हे कब बोला यार मैंने? मतलब तूने क्या बोला था? तूने कहा था यार ये क्या यार एक बात बता, ये क्या कॉम्बिनेशन है? कौन खाता है ये? दूध ब्रेड खाते हैं लोग, बटर ब्रेड खाते हैं, बट ये कौन खाता है? चलो एक बंदी को कुछ तो याद रहे। एक बात बता दे बस, तू कॉलेज तक कैसे पहुंची, बस इतना जानना। तो मेरे आप लांसर तक कैसे पहुंच गए, आप ये बताइए। जैसे पहुंचते हैं पढ़ के लिख के दिन रात मेहनत करके। पता नहीं क्या पढ़ के लिख के दिन रात मेहनत करके, तो पता नहीं कितनी मेहनत कर ली हो। नहीं इतनी मेहनत किया, मैं नोट्स दे गया उसके बस आगे और मैं कोई काम नहीं करना। ऐसे उसके नोट्स देखिए, पता क्या करता है, आगे चलाता है। ये देखो ये क्या चल रहा है, हर्ष बेनीवाल, ठीक है। आगे चलाते हैं ये बड़े बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो और उसके बाद ये अपना काम करने का नाटक दिखाते हैं। मैं बना रहा हूँ सोशल साइंस के क्या कहते हैं नोट्स, मैं बना रहा हूँ मैथ्स के नोट्स, ये करते रहते हैं। मैथ्स के कौन से नोट्स होते हैं मैं कोई बता दो। मैथ्स के भी होते हैं, किस चीज़ में? फॉर्मूला वगैरह? हाँ वो नोट्स होते हैं भाई, नोट्स मिलते हैं मैथ्स के भी ट्यूशन से, हमें तो मिलते थे। तब तेरी ट्यूशन वैसे भी अनोखी है, कभी कभी 6 घंटे पढ़ा देता है, कभी कभी आधे घंटे में भगा देता है। थोड़ा सा अनोखा टीचर है वो। आधे घंटे में आज तक नहीं भगाया भाई भगाया है भाई, 3 घंटे मैथ्स होती है। ओ भाई इतना पढ़ाकू, ये कब कैसे कहा? अरे मैं बचपन में पापा अकेले अकेले ठूस रहा, कुछ शर्म नहीं आ रही? शर्म नहीं आती? एक मिनट में भी हमें बिल्कुल भी शर्म नहीं आती। शर्म तो बता दे। चल मुझे तो भी याद रखिए। खाना भी नहीं आता। गिर दिया। ची गिरा किसने? पकड़ा किसने? तो मैं पकड़ते नहीं तो नीचे गिर जाता। सो गाइज़ मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही, नहाने से पहले मैंने इंडिपेंडेंस डे का ब्लॉग डाला था और यहाँ पे मैं वही ब्लॉग देख रही हूँ कि कैसा डला है, क्या हुआ है। मैं एक बार ज़रूर चेक करती हूँ डलने के बाद भी। और आज ना मैं चेक नहीं किया था, आज मैंने प्रॉपर देखा नहीं था क्योंकि मैं ना फटाफट डाल के और नहाने चली गई थी क्योंकि बहुत लेट हो रहा था मेरे को। तो गाइज़ मैंने कल के ब्लॉग में आपको बताया था, अगर आपने इंडिपेंडेंस डे वाला पूरा ब्लॉग देखा है, एक तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे ब्लॉग्स कैसे लग रहे हैं। ऑल्सो मैंने आपको उस ब्लॉग में बताया था कि शिवी की ना थोड़ी सी तबीयत ख़राब चल रही है, वायरल के कारण ना उसको खांसी वगैरह हुई है, तो उसके गले में ना मतलब ऑब्वियसली खांसी होगी तो थोड़ा सा पेन हो ही जाता है, ठीक है। तो उसके लिए ना मैं एक बहुत अच्छी रेमेडी आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ।
तो सबसे पहले ना आपको क्या करना है, एक छोटा सा 2 इंच का टुकड़ा लेना है जिंजर का, और उसको ना अच्छे से ग्रेट करके, और उसका ना जितना भी जूस होता है ना, जितना भी उसके अंदर रस होता है, सारा स्क्वीज़ आउट करके, और उसके अंदर 1 चम्मच शहद मिला के और वो पी लेना है, ठीक है। तो आप जब 2-4 बार ये पियोगे ना रेमेडी, तो आप देखोगे इतना आराम मिलेगा गले को। तो पहले सबसे पहले बनाते हैं और फिर जल्दी से देने चलते हैं शिवी को। चलते हैं, अभी ये शिवी को देते हैं। ले शिवी, इससे तो को आराम मिलेगा, पी ले इसको। आज ना बाहर ना सुबह से ही हवा चल रही है, मैं आपको दिखाती हूँ। मतलब इतना अच्छा सा मौसम हुआ है ना, मतलब धूप तो थी नो डाउट, बट मौसम फिर भी इतना हवा चल रही है ना, आई जस्ट लव दिस। 2 hours later. सो गाइस, सो गई थी, जस्ट अभी उठी हूँ। मम्मा ने अभी आवाज़ दे के उठाया, शिवी भी उठा रही थी बार बार। एक तो ना लेंस लगा रखा था मैंने आईज में, तो मैं उस शिवी को कह के सोई थी कि यार मैं लेंस लगा के सो रही हूँ, तो ना प्लीज़ मुझे उठा दियो थोड़ी देर में, 1 घंटे में ही, क्योंकि लेंस को लगा के तुम ज़्यादा देर तक सो नहीं सकते हो, ठीक है। और साथ में मैंने मम्मा को ये बात भी कही थी, मम्मा को ना मुझसे काम था कि मैं मंदिर जाऊँ, मंदिर में ना कुछ दे के आना है पंडित जी को, तो इसलिए एंड पंडित जी से कुछ पूछ के भी आना है, तो इसलिए मैंने कहा था रोशनी में उठा देना, रात होने के बाद यार नहीं जाऊंगी मैं। तो ये बात मैंने मम्मी को बोल दी थी, तो मम्मा ने भी उठाया, शिवी ने भी उठाया, अब मैं उठ ही गई हूँ। आज भी आई थी बारिश। तो गाइस, मम्मा कर रही है सामान पैक, और ये मेरे को दे के आना है पंडित जी को। आज क्या था मम्मा जिसके लिए सामान दे के आना है? नाग पंचमी। आज नाग पंचमी थी, ओके। तो जल्दी जल्दी कर दो, वैसे भी अंधेरा होने वाला है थोड़ी देर में। कहना क्या क्या है? कुछ नहीं कहना, बस देख कर आ। अच्छा, ओके, बस दे के आना है। तो मम्मी ने ये सामान पैक कर दिया है, अब बस ये दे के आना है पंडित जी को। तो चलते हैं जल्दी से। जा रही थी मंदिर और पापा आ गए रास्ते में। पापा आ गए और मैं तो जा रही थी मंदिर, मेरे को पापा मिल गए रास्ते में ही। तो चलो अब ऊपर चलो, मैं आती हूँ मंदिर। ओके गाइस, मंदिर में हो रही है आरती, आई गेस आवाज़ आ रही है आरती की, तो चलते हैं। सही टाइम पे आए हैं, आरती भी हो रही है। ये लो पंडित जी। अच्छा, अब एक बात और बताओ, जन्माष्टमी कब की है? जन्माष्टमी कब की बना रहे हो? 19 की है, पर मैंने तो गूगल पे सुना है कि 18 को शुरू होकर 19 को ख़त्म है। 18 को सुने होंगे, यहाँ 19 की बन रही है, बिहार जी के मंदिर में भी 19 की बन रही है। वृंदावन 19 की बन रही है। अच्छा, फिर पक्का 19 की? अच्छा, चलो ठीक है, ठीक। हाँ सही बात है। पंचांग में कुछ और लिखा उसमें, ठीक। अच्छा पंडित जी, राधे राधे। अच्छा भी कोई बात नहीं। हाँ ठीक है, चल हाँ ठीक है, चलो ठीक है। नमस्ते पंडित जी। मम्मी कभी कभार फ़ोन भी उठा लिया करो टाइम पे। जन्माष्टमी कब क्या पता है? 19 तारीख की। जन्माष्टमी कब है? वो कह रहे हैं बिहारी जी के मंदिर में 19 की बनेगी, हम भी 19 की बनाएंगे। अच्छा, 19 की कह रहे हैं यहाँ भी। तो गाइस, इधर कर रही हूँ मैं अपनी ग्रीन टी इंजॉय, एंड साथ में ना मुझे आपसे बातें भी करनी है। इतनी ग्रीन टी थोड़ी सी ठंडी होती है। द पॉइंट इज़ कि एक तो ना कॉलेज में से ना सारे फैकल्टीज़ ने एकदम से कॉलेज छोड़ दिया है, बीट ऑफ फैशन डिज़ाइनिंग, बीट ऑफ इंटीरियर डिज़ाइनिंग। मतलब मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि एक ही साथ या तो सबको जॉब और अपॉर्चुनिटीज़ अगर मिली हुई है तो एक साथ सबको कैसे मिल सकती हैं, ठीक है। और आज मैं कॉलेज जाने वाली थी, बट इसलिए नहीं गई क्योंकि मम्मा बोली यार आज पहला दिन है, इतने दिनों बाद, बस का भी नहीं पता, और पहले बच्चों को ये देख ले कौन सा बच्चा आ रहा है कौन सा नहीं आ रहा है, पता चले तू अकेली जाए और फिर पूरे दिन दुखी होए, कोई फ़ायदा नहीं है। आज मत जा, देख लियो। और हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली आई एम गोइंग कॉलेज टुमारो, एंड देखते हैं कि कैसे जाता है दिन।
ऑब्वियसली मैं आपसे शेयर करूँगी ही अगर मैं गई तो कॉलेज में। एंड साथ में ना मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा कि चलो अमीशा मैम तो लास्ट टाइम जो मेरी क्लास फैकल्टी थी, क्लास इंचार्ज थी, चलो वो तो मना करके गई थी, मतलब बाय बोल के गई थी बच्चों को लास्ट डे। हम लोग घूमने चले गए थे, मतलब मैं अपने दोस्तों के साथ घूमने चली गई थी तो पता ही नहीं लगा कि ऐसा कुछ हुआ है। अब दोस्तों से दोबारा बात हुई है, क्लासमेट से बात हुई है तो पता लगा कि हाँ अमीशा मैम बाय बोल के गए थे। एंड उन्होंने फ़ोटोज़ वगैरह भी शेयर किए थे, वो मैंने देखे नहीं, पता नहीं कौन से ग्रुप पे आए थे, ध्यान ही नहीं दिया, ठीक है। और बाकी जो बात अब की है, अब सारे न्यू टीचर्स लगा दिए, पता नहीं यार आखिरी के 5 महीने में ये घोटाला क्यों करना था, क्योंकि आखिरी के सैम में तो वैसे भी हमें इंटर्नशिप करनी होती है। इससे बढ़िया तो ये होता कि हमें 5 महीने पढ़ा के फिर चले जाते टीचर्स। कुछ भी नहीं पता यार, डीन भी चले गए, 2 फैकल्टीज़ भी चली गई, फैशन वालों की भी 2-3 फैकल्टीज़ चली गई। आई डोंट नो व्हाट्स हैपनिंग इन माई कॉलेज। बस जो भी होना अच्छे के लिए हो, मतलब वैसे तो अच्छे के लिए ही होता है। एवरीथिंग जो भी भगवान जी करते हैं इट्स फॉर अ रीज़न, बट पता नहीं यार एकदम से इतनी सारी फैकल्टीज़ चली गई है ना तो थोड़ा सा अजीब लग रहा है कि यार अब कॉलेज जाने में कितना अजीब लगेगा। कोई भी मतलब सारे नए चेहरे दिखेंगे टीचर्स के, कितना अजीब सा फील होगा। कोई गुड़गांव पढ़ा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई किसी स्कूल में पढ़ाने चला गया। मुझे ये समझ नहीं आ रहा यूनिवर्सिटी से स्कूल में कौन पढ़ाने जाता है। फ़ैशन का मेरी एक फ्रेंड ने बताया कि फ़ैशन का तो मतलब एक सर थे वो सीधा वहाँ चले गए हैं स्कूल में पढ़ाने यूनिवर्सिटी से। मैंने कहा यार ऐसा कौन करता है, मतलब यूनिवर्सिटी से स्कूल में कौन पढ़ाने जाता है। एक टीचर गुड़गांव की यूनिवर्सिटी में चली गई तो पता नहीं यार, बस होप फॉर द बेस्ट कि सब अच्छा ही हो। गाइस बाकी तो ना कॉलेज जाके ही पता लगेगा कि क्या रीज़न है कि सारे फैकल्टीज़ धीरे धीरे कॉलेज छोड़ के जा चुके हैं। देखते हैं, कल जाके पता लगेगा, मोस्ट प्रोबेबली कल मैं जाऊंगी। तो अब बहुत हो गई हैं बातें, अब मैं करती हूँ अपनी ग्रीन टी इंजॉय। Later that same evening. गाइस ये बन गई है हमारी आलू शिमला मिर्च की सब्जी एंड अभी बस थोड़ी देर में रोटी बनाएंगे। बट कुछ घटना घट गई है मेरे घर में, और देखिए चिमटा 2 भागों में बट गया है टूट गया चिमटा। मेरे को नहीं पता यार एकदम से क्या हुआ, मैं तो सब्जी की प्लेट उठा रही थी, देखा तो चिमटा ही टूट गया। व्हाट इज़ हैपनिंग डूड, व्हाट इज़ हैपनिंग। तो गाइस गौर से देखिए, अभी आपको वैसे तो सामने से दिख रहा होगा चिमटा, है ना, वैसे ये चिमटा ही है, बट रोटी बनाते हुए इस चिमटे का पता नहीं क्या हाल हो गया ये तो इस समय बट गया। रोटी बनाते हुए खींच, अगर कोई 2 मिनट से एक चिमटे को खींचता है तो वो टूटेगा ही। नहीं मैं खींच नहीं रही थी, मैं इससे प्लेट उठा रही थी सब्जी की, ताकि मैं सब्जी को चला सकूँ। बट आई डोंट नो कि ऐसा क्यों हुआ मेरे साथ। अब हम इससे तलवार खींच सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो तो यू नो द ड्रिल, आपको क्या करना है, हिट द लाइक बटन, ऑल्सो सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, हिट द नोटिफिकेशन बेल ताकि आपको सबसे पहले नोटिफाई हो मेरी वीडियोज़ का एंड आप सबसे पहले उन्हें देख पाएँ। एंड विल मीट यू सून, बाय बाय, आई लव यू ऑल।